छत्तीसगढ़ के खीरागढ़ जिले में लगातार बारिश से नदी नाले उफान पर हैं। इसी बीच धनगांव से सामने आए एक वीडियो ने प्रशासन की चिंता बढ़ा दी है। खेत से लौट रहा किसान परिवार सुरक्षित पुल होने के बावजूद ट्रैक्टर समेत उफनती नदी पार करता नजर आया। परिवार ने शॉर्टकट अपनाकर अपनी जान जोखिम में डाल दी। जिले में कई जगह जल भराव की स्थिति बनी हुई है। मौसम विभाग ने अगले 5 दिन भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। प्रशासन ने लोगों से उफनती नदी नाले पार नहीं करने और सुरक्षित रास्तों का ही इस्तेमाल करने की अपील की।